आज से 200 साल पहले या उससे भी शायद ज़्यादा टाइम से जो कोल्ड एंड कफ का सिरप होता था उसमें पहले अल्कोहल होता था, अल्कोहल डिहाइड्रेटिंग होता है। आजकल जो दवाइयाँ चलती हैं वो कोल्ड एंड कफ से जो डिस्कम्फर्ट होता है उसके सिग्नल जो ब्रेन में पहुँचते हैं उस सिग्नल्स को रोक देता है, तो उससे कोल्ड एंड कफ ठीक नहीं होता। उसका जो फ्रीक्वेंसी होती है, इंटेंसिटी होती है, जो हमें टाइम टू टाइम होता रहता है, हम उसके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता। कोल्ड एंड कफ जिसको 6 महीने होता है वो जितना मर्जी मेडिसिन ले उसको साल में 6 महीने लगा ही रहता है। वन क्योर फॉर ऑल डिसीजेज में कोल्ड एंड कफ को ठीक करने के लिए डिहाइड्रेट किया जाता है पेशेंट को बाई रिड्यूसिंग द फ्लूइड इनटेक। दवाई देकर नहीं, सीधी सी बात है, आपको डिहाइड्रेट करना है तो इसका मतलब है आपके शरीर में फ्लूइड ज़्यादा हो रहा है, तो फ्लूइड लेना कम कर दो तो अपने आप ठीक हो जाता है। अब इसमें एक स्नीजिंग के पेशेंट थे, कुछ 28 साल के, उनका जो वीडियो है आप देख सकेंगे, गूगल करिएगा हेल्थ 00551, तो इसको आप गूगल करेंगे तो आपको इनका पूरा वीडियोस मिल जाएगा जिसमें कि इनके साथ जो बातचीत हुई है वो है, और इनको सिर्फ 24 घंटे डिहाइड्रेट करने से इनका कोल्ड एंड कफ परमानेंटली ठीक हो गया, जो कि 4 साल से दवाइयाँ ले रहे थे और जिसमें 1% भी इनको आराम नहीं मिल रहा था। कीप वॉचिंग माई वीडियोस और अपडेट्स के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए।